हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं मेट्रो सिटी समाचार और मुंबई की जो 14 जुलाई के अपडेट्स है उसको लेकर हाजिर हूं मैं एक बार फिर से संजय मिश्रा। चलिए जानते हैं आज मुंबई लोकल का क्या अपडेट है। तो आपको बता दें कि आज मुंबई लोकल जो है उसकी वेस्टर्न रेलवे की सेवाएं जो है थोड़ी प्रभावित है। प्रभा देवी जो स्टेशन है वहां से दादर के बीच में आज रेलवे ट्रैक पर एक पेड़ गिरा और भारी भरकम पेड़ गिरने की वजह से रेलवे की जो सेवाएं हैं वो प्रभावित है। वेस्टर्न रेलवे के स्लो ट्रैक पे, वेस्टर्न रेलवे का स्लो ट्रैक यानी बोरीवली की दिशा में जो ट्रैक निकलता है बोरीवली यानी चर्चगेट से बोरीवली की तरफ, उस ट्रैक पर जो है वो स्लो मूविंग गाड़ियां हैं क्योंकि 7:30 बजे आज सुबह एक घटना हुई है। जो ट्रैक पे गिरा वो काफी बड़ा पेड़ है, पीपल का पेड़ बताया जा रहा है। और ऐसे में जो वहां पे जो राहत कार्य करने की जो सेवाएं हैं, इमरजेंसी सेवाएं रेलवे की, उन्होंने काम शुरू किया, लेकिन वो 7:30 बजे की घटना के बाद काफी देर तक ट्रेनों का आवागमन बाधित रहा। और ये बता दें आपको कि ये खाली स्लो ट्रैक की बात हो रही है, मुंबई से चर्चगेट से बोरीवली की तरफ आने वाला जो ट्रैक है उस पे। और धीरे धीरे वो रीस्टोर की जा रही है सर्विसेज, लेकिन तब तक काफी लेट हो गया। सुबह का समय है और 1 घंटे से ज्यादा मुंबई लोकल लेट होना मतलब पूरा दिन खराब होना। वैसे भी आज संडे का दिन है तो फिलहाल ज्यादा लोग इससे प्रभावित नहीं हुए, लेकिन बता दें आपको कि अभी भी स्लो मूविंग ट्रैफिक है। और अगर आप चर्चगेट से इधर आ रहे हैं और सिमिलरली दूसरे ट्रैक पर भी ट्रेनें थोड़ी लेट चल रही हैं। आपको बता दें कि ये लगभग 1 घंटे के बाद रगड़बट्टी किया, मेहनत किया रेलवे विभाग ने, तब जाके उन्होंने बोरीवली के दिशा यानी डायरेक्शन में जो गाड़ियां जा रही हैं, स्लो ट्रैक की गाड़ियां, उनको उनकी सर्विसेज को रिस्टोर तो कर लिया है, लेकिन अभी भी गाड़ियां काफी विलंब से चल रही हैं।